अगर कोई आपका अपमान करे तो भगवत गीता की ये 3 जबरदस्त बातें याद रखना। पहली, समय सबसे बड़ा अस्त्र है, इसलिए जब कोई आपका अपमान करे तो शांत रहिए। दूसरी, जो अपमान सहकर भी कार्य करता है वही सच्चा विजेता होता है। अपमान सहना कमजोरी नहीं, समझदारी है। तीसरी, दूसरों को अपने शब्दों से नहीं अपने कर्मों से उत्तर दो। श्री कृष्ण जी कहते हैं, मूर्ख से तर्क करने वाला भी मूर्ख कहलाता है, इसलिए ऐसे लोगों को अनदेखा करिए। और सुनो, एक लाइक कर दो और कमेंट में राधे राधे जरूर लिख दो, आपका कल्याण हो जाएगा।